आज बनाएंगे काशी जुकाम के लिए। कोई सी भी काशी जुकाम, पुरानी से पुरानी काशी जुकाम भी इस दवाई से, मतलब ये वो दवा काढ़ा बनाएंगे, इससे ठीक हो सकती है। पानी गर्म हो चुका है, आधा गिलास पानी डाला था, आधा गिलास दूध डालेंगे। इसको गर्म होने देते हैं। 3 से 4 लौंग डालेंगे, एक अदरक का टुकड़ा है। देखिए इसका बारीक पेस्ट बना लेते हैं। देखिए दूध गर्म हो चुका है। ये कुछ पत्ते, ये गिलोय के पत्ते हैं, 3 पत्ते ले लेते हैं। आप 4, 3, 5 कितने भी ले सकते हैं, 3 पत्ते हैं। ये काढ़ा हम 4 आदमियों के लिए बनाएंगे। तुलसी पत्ते हैं, 5-7 तुलसी पत्ते हैं। इस टाइम इनको इसमें छोटे छोटे टुकड़े करके इसमें डाल देंगे। और जो ये गिलोय के पत्ते हैं इसको भी डाल देंगे। गिलोय तुलसी को हमने दूध में डाल दिया है। इसको थोड़ी सी ओटाएंगे, मतलब थोड़ा खजाएंगे इसको। 1 चम्मच चाय पत्ती डालेंगे। आपके पास गिलोय के पत्ते ना हो तो कोई बात नहीं, इस तरह की डंडी आती है, ये गिलोय की डंडी है, इसमें से भी टुकड़ा, इतना सा टुकड़ा, 1-2 इंच का टुकड़ा डाल सकते हैं बारीक। महीन इसका पेस्ट बना के लौंग अदरक का पेस्ट डालेंगे। देखिए इस तरह से हम इसको चाय भी बोल सकते हैं, सुबह सुबह चाय भी बनाकर पी सकते हैं। पुरानी से पुरानी काशी जुकाम ठीक होती है, कितनी भी भयंकर काशी हो फटाफट ठीक हो जाती है। ये हमारा देसी नुस्खा है। 2 दालचीनी के टुकड़े हैं, 1 आधा तेज पत्ता डालेंगे, 2 चम्मच चीनी डालेंगे। देखिए पूरा काढ़ा हमने इस लोटे में निकाल लिया है। काढ़ा बन के तैयार है। इस तरह से काढ़ा बनाकर पीते हैं तो पुरानी से पुरानी काशी जुकाम ठीक हो जाती है। देखिए हमने आधा गिलास पानी डाला था, आधा गिलास दूध, इससे 4 लोगों का काढ़ा बनकर तैयार है। इस काढ़े को आप छोटे बच्चे, बड़े बुजुर्ग लोगों को दे सकते हैं। ये काशी जुकाम के लिए रामबाण है। अगर ये काढ़ा आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। ठीक है, आप इस तरह से काढ़ा बनाकर सुबह सुबह की चाय का आनंद ले सकते हैं। बहुत ही टेस्टी भी लगता है और हेल्थी भी है, स्वास्थ्य के लिए भी ठीक रहता है, बहुत ही अच्छा काढ़ा रहता है।